हेलो दोस्तों, क्या आपके भी होम थिएटर में चलते चलते या हमिंग का प्रॉब्लम्स है? तो घबराइए मत दोस्तों, मैं आपको सिखाने वाला हूँ घर बैठे फ्री में होम थिएटर रिपेयरिंग दोस्तों। तो आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। और हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियो अवेलेबल है। अगर आपको कोई भी है तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी आप संपर्क कर सकते हैं। आपको घर बैठे फ्री में होम थिएटर रिपेयरिंग, होम थिएटर हो गया, एलईडी टीवी हो गया, रिपेयरिंग सिखाया जाएगा दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों।